अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये हमारी प्रॉपर जो है वो जेन्युइन जो है फिटिंग, जेन्युइन फिटिंग है हमारी कंपनी के थ्रू। और ये हमारे टेक्नीशियनों ने अभी जुगाड़ लगाई है, फ़लस्तीनी जुगाड़। फ़लस्तीनी टोपी भी है इसके अंदर शामिल। प्रॉपर करके जुगाड़ लगा के इन्होंने ये अभी पावर सप्लाई लगाई है और काम को चलाना है इन्होंने। और ये एक हमारा जेन्युइन ट्रांसफार्मर है जो अंग्रेज़ ला के गए थे गोरे, और ये एक हमारे काले बच्चों ने काम किया है। हाँ भाई इरफान साहब, लगे रहो।